Assalamualaikum. So here's what I ate in a day, and I started my day with a cup of coffee. साथ में ये पानी 12 बजे तक ये बॉटल फिल होती रहती है जब तक मैंने अपना ब्रेकफास्ट नहीं करना होता। और यहाँ पर मैंने एक कप चाय के साथ आज सिर्फ एक स्लाइस के ऊपर जैम लगा के जो है वो रख लिया था और यही खाया था। और उसके थोड़ी देर के बाद मैंने ये फ्लेवर्ड जो स्ट्रॉबेरी की आजकल मुझे पता नहीं क्यों इतनी पसंद आई हुई ये खाई थी। और लंच और डिनर में मैंने आज ये सबवे का सैंडविच खाया था। और काफ़ी फीलिंग होता है तो मुझे नहीं लगता कि इसके बाद आपको किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ती है। और शाम में घर आके जो है एक कप चाय और साथ में मैंने ये डाइजेस्टिव जो है बिस्कोनी के चॉकलेट फ्लेवर्ड बिस्किट खा लिए थे। दैट्स इट।